हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मौसम बदलने के साथ छोटे बच्चों में सर्दी जुकाम जैसी तकलीफ़ें आम हो जाती हैं क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, अच्छी तरह डेवलप नहीं हुआ होता है। आज हम जानते हैं ऐसे होम रेमेडीज़ जो कि हर तरह की उम्र के बच्चों के लिए कारगर है, सेफ़ है। पहला नुस्खा 6 महीने से छोटे बच्चों या बड़े बच्चों के लिए भी है। आप हर उम्र के बच्चों को ये तेल लगा सकते हैं। थोड़ा सरसों का तेल लें और थोड़ा अजवाइन लें। अजवाइन को अच्छी तरह हथेलियों के बीच मसल लें और तेल में डाल दें। इस तेल को पकाएं। जब अजवाइन की स्मेल आने लगे, अजवाइन का कलर बदल जाए और अजवाइन चटकने लगे, तब गैस को बंद कर दें। तेल को थोड़ा ठंडा होने दें और छान लें। इस गुनगुने तेल को बच्चे की पीठ पर, हथेलियों पर, सीने पर और पैर के तलुओं में हल्के हाथ से लगाएं। बच्चे को डायरेक्ट पंखे के नीचे न सुलाएं। दूसरा नुस्खा 9 महीने से बड़े बच्चों के लिए है। हम एक काढ़ा बना रहे हैं। इसमें हम गुड़ लेंगे, थोड़ा सा अदरक, 4-5 काली मिर्च और थोड़ा सा जीरा। पैन में 1 कप पानी लीजिए। अदरक को कूचकर या कूटकर डालिए। काली मिर्च को भी कोर्सली ग्राइंड कर लीजिए या पाउडर बना लीजिए। जीरा डाल दीजिए और इस पानी को उबलने रख दीजिए। पानी का कलर बदल जाए, पानी आधा हो जाए, गैस बंद करके इसे छान लीजिए। हल्का गुनगुना बच्चे को पिलाइए। 1 से 2 चम्मच पिलाइए। दिन में 1 से 2 बार पिलाइए। बच्चे को जल्दी राहत महसूस होगी। गले में दर्द, नाक का बहना कम हो जाएगा। बच्चा राहत महसूस करेगा और कुछ खाने भी लगेगा। सर्दी जुकाम में बच्चे खाना बंद कर देते हैं। अगला नुस्खा ऐसे बच्चों के लिए है जो 1 साल के हैं या 1 साल से बड़े हैं। शहद 1 साल से बड़े बच्चों को ही देना चाहिए, तो आप शहद के डिफरेंट कॉम्बिनेशंस बच्चे को दे सकते हैं। या तो आप शहद में थोड़ा नींबू का जूस मिला लीजिए या फिर शहद में 2-3 काली मिर्च कूट कर डाल दीजिए और वो बच्चे को पिला दीजिए। या फिर 1 चपटी सौंठ पाउडर भी डाल सकते हैं आप, जिसे ड्राई जिंजर पाउडर भी कहते हैं। उसको शहद में मिलाइए और बच्चे को पिलाइए। अलग अलग कॉम्बिनेशन में आप दे सकते हैं। बच्चों को सर्दी जुकाम हो तो आप डिफरेंट होम रेमेडीज़ अप्लाई कर सकते हैं जिससे बच्चे को राहत महसूस हो। आप हल्दी वाला दूध भी दे सकते हैं। आधा चम्मच हल्दी को 1 कप दूध में उबालें, थोड़ा सा गुड़ डाल दें मिठास के लिए। बच्चे को गुनगुना पीने को दें। सिट्रस जूस भी दे सकते हैं, विटामिन सी से भरपूर होते हैं, बच्चे की इम्यून सिस्टम को बढ़ाते हैं। ऑरेंज जूस, लेमन जूस आप बना के दे सकते हैं, ठंडा ना दें। सूप दे सकते हैं, जैसे कि टमाटर या गाजर का सूप। पतली खिचड़ी बना कर दें, वो भी बच्चों को भाती है, बच्चे आराम से निगल पाते हैं। मूंग दाल की खिचड़ी दें, सुपाच्य होती है। वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।